हे गाइस, बैक टू हो चुके हैं सीएनजी के। तो गाइस पुडा की तरफ से एक इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन अपलोड हुआ है। आप सभी को पता है कि क्लर्क की पोस्ट के लिए जो फॉर्म फिल हुए थे अभी अभी हाल ही में, उसके रिगार्डिंग ये नोटिफिकेशन है। इन्होंने टाइपिंग टेस्ट के बारे में बताया गया है कि टाइपिंग किस फॉन्ट में ली जाएगी। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि पंजाब सरकार द्वारा अब जितनी भी टाइपिंग होती है सभी रावी फॉन्ट में ली जाती है। ओके, तो गाइस इन्होंने नोटिफिकेशन में बताया कि जे भी रावी में ही टाइपिंग टेस्ट लेंगे। ओके, ये ऑफिशियल नोटिफिकेशन इनकी ऑफिशियल वेबसाइट पर ये नोटिफिकेशन इन्होंने अपलोड किया हुआ है। ओके, तो ये देखिए यूनिकॉर्न कंप्लेन फ़ॉन्ट रावी में टेस्ट लिया जाएगा और कैंडिडेट्स को हदायत दी गई है कि आप प्लीज़ रावी फ़ॉन्ट में ही टाइपिंग की तैयारी कीजिए। ओके, तो गाइस ये जो छोटा सा इन्फॉर्मेशन था जो मैंने आपको बता दिया। अब आपको इसके बारे में बता दूं, इसका जो एग्ज़ाम होगा वो होगा सितंबर के मंथ में। ओके, सितंबर में आपको एग्ज़ाम के लिए बुला लिया जाएगा। तो गाइस सितंबर और अक्टूबर में आपकी जो टाइपिंग है वो आपकी टाइपिंग हो सकती है। तो इसलिए आपके पास 2 मंथ बचे हुए हैं। कृपया करके जल्दी से, अगर आपने अभी तक तैयारी करनी शुरू नहीं करी तो तैयारी शुरू कर दीजिए अगर आपने फॉर्म को अप्लाई किया है। ओके, तो गाइस छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी जो मैंने आपको बता दी। अगर इसके अलावा आपकी कोई क्वेरी है आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कर सकते हैं एंड शेयर भी कर सकते हैं। ओके गाइस, आपने मुझे समय दिया उसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। थैंक यू सो मच।